गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, ये आपकी क्लास LKG की इंग्लिश की बुक है। आज हम आप लोगों को इसका जो 4th चैप्टर था साउंड ऑफ वॉवेल ए, ये आपका ये फर्स्ट पैराग्राफ कंप्लीट हो गया था, सेकंड पैराग्राफ भी कंप्लीट हो गया था फोनिक गेम्स। तो जो यहाँ पे आपका थर्ड पैराग्राफ है, यहाँ पे कुछ एक्सरसाइजेज दी गई हैं, उसे हम लोगों को कंप्लीट करनी है। चलिए स्टार्ट करते हैं एंड देखते हैं क्या एक्सरसाइजेस हैं। लुक एट द पिक्चर एंड ट्राई टू मेक ए स्टोरी। मतलब कि यहाँ पे एक पिक्चर दी गई है, इसे आप लोगों को देखना है और एक स्टोरी बनाने की कोशिश करना। ट्राई टू मेक ए स्टोरी मतलब कि एक स्टोरी बनाने की कोशिश करना है। यहाँ पे क्लू बॉक्स है। द कैट विथ ए कैप, एक बिल्ली कैप के साथ। हैड ए नैप, नैप के पास। नियर द टैप, टैप के पास। इन द लैप ऑफ ए चैप, मतलब कि एक बच्चे की गोद में। लुक एट द पिक्चर्स, ट्राई टू कंप्लीट द स्पेलिंग्स एंड रीड द वर्ड्स। तो एक पिक्चर, यहाँ पे कुछ पिक्चर्स दी गई हैं, उन पिक्चर्स को देखना है और वहाँ मतलब वर्ड्स भी दिए गए हैं जो कि कंप्लीट नहीं है। स्पेलिंग है, कंप्लीट स्पेलिंग नहीं है, तो इसे कंप्लीट स्पेलिंग करनी है और रीड करना है। चलें देखते हैं। फर्स्ट हम लोगों का क्या है, मैन है। क्या है ये, मैन। मैन मीन्स क्या होता है, आदमी। तो MAN, यहाँ पे हम लोगों को साउंड ऑफ वॉवेल ए यूज़ करना है। क्या यूज़ करना है, ए। तो ज़्यादातर हम लोगों को क्या यूज़ करना है, साउंड ऑफ वॉवेल ए है, तो उसी के बारे में ही हम लोगों को पढ़ना है और रीड करना है इस चैप्टर में। तो MAN, मैन। ए हमारा क्या है, वॉवेल ए है, साउंड ऑफ वॉवेल ए है। तो कंप्लीट स्पेलिंग क्या होगी, MAN, मैन। मैन मीन्स आदमी। ये क्या है, ये क्या आप लोग किस चीज़ की पिक्चर दिख रही है, लड़के की ना। तो LAD, लैड। लैड मीन्स लड़का। लैड मीन्स होता है लड़का होता है। तो LA दिया गया है यहाँ पे, तो यहाँ पे आप लोगों को D यूज़ करना है। तो ए जो है देखिए यहाँ पे हमारा साउंड ऑफ वॉवेल ए यहाँ पे पहले से ही राइट हुआ है, तो हम लोगों को यहाँ पे इसका मतलब इसका स्पेलिंग को कंप्लीट करना था, तो इसलिए हम लोगों को यहाँ पे डी यूज़ करना है। तो ये कंप्लीट वर्ड्स कंप्लीट हो जाएंगे। तो LAD, लैड। लैड मीन्स लड़का। ये क्या है, आपकी टोपी है। तो किस इंग्लिश में क्या कहते हैं टोपी को, हैट कहते हैं ना। तो HA यहाँ पे पहले से ही राइट है, तो हम लोगों को यहाँ फिल करना है T। क्या करना है, T। हैट। हैट मीन्स टोपी। HAT, हैट। हैट मीन्स टोपी। नेक्स्ट हमारा है, इसे तो आप लोग बहुत अच्छी तरीके से पहचान रहे होंगे, ये हमारी बिल्ली है। तो बिल्ली क्या, किस इंग्लिश में किस मीन्स बिल्ली होती है, कैट मीन्स बिल्ली। तो CAT, कैट। कैट मीन्स बिल्ली। CAT, कैट। यहाँ पे ए फिल करना है। क्या फिल करना है, ए। CAT, कैट। कैट मीन्स बिल्ली। नेक्स्ट हमारा है पंखा। तो फैन मीन्स पंखा होता है ना, तो यहाँ पे हम लोग को राइट करना है F। क्या राइट करना है, FAN, फैन। फैन मीन्स पंखा। यहाँ पे हम लोगों को राइट करना है F। ये आप लोग अच्छे से राइट करिएगा, रॉन्ग मत करिएगा। नेक्स्ट हमारा है, ये आप क्या है, टोटी या नल कहते हैं इसको। नल भी कहते हैं और टोटी भी कहते हैं। तो टैप क्या होता है, टैप मीन्स टोटी। TAP, टैप। टैप मीन्स टोटी। यहाँ पे आप लोगों को राइट करना है T। तो ये एक कंप्लीट वर्ड्स होगा, स्पेलिंग इसकी कंप्लीट हो जाएगी। तो हमारा ये कंप्लीट वर्ड्स कंप्लीट हो गया। टैप मीन्स टोटी। मैं एक बार देखते हैं, रॉन्ग मत करिएगा। यहाँ पे मैन, मैन मीन्स आदमी। यहाँ हम लोगों को फिल करना है ए। लैड। लैड मीन्स लड़का। LAD, लैड। हैट, HAT, हैट। हैट मीन्स टोपी। कैट, CAT, कैट। कैट मीन्स बिल्ली। फैन, FAN, फैन। फैन मीन्स पंखा। टैप, टैप मीन्स टोटी। TAP, टैप। ये जो आपका पैराग्राफ था ये यहीं पे कंप्लीट हुआ। आप इसे अच्छे से रीड करें एंड इसे राइट करना है, फिल करना है। अच्छे से राइट करिएगा, रॉन्ग मत करिएगा एंड लर्न करें।